हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों को मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम आपसे बात करने वाले हैं एबीफ्लिन कैप्सूल के बारे में। जैसे कि आप सभी लोगों ने टाइटल देखने पर आपको पता चल गया होगा कि आज हम किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। तो जानते हैं आज हम इस एबीफ्लिन टैबलेट के बारे में। तो आप सभी लोगों की जानकारी के मुताबिक मैं आपको बता दूं कि मेडिसिन की सही जानकारी, मेडिसिन की सही नॉलेज के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर सकते हैं, जिससे आपको आने वाले वीडियो में मैंने मेडिसिन के ऊपर जो बताए हुए टॉपिक्स जो रहते हैं उसमें आपको सही लाभ मिल सके, सही जानकारी मिल सके। तो आज का हमारा इस टॉपिक में है एबीफ्लिन कैप्सूल के बारे में। एबीफ्लिन है क्या, इसका यूजेस क्या है, इससे क्या होता है और इसका मैन्युफैक्चरिंग कंपनी और आज के डेट में इसका प्राइस कितना है, इसके बारे में सभी चर्चा करेंगे हमारे इस वीडियो में। तो अंत तक बने रहिए सही जानकारी के लिए। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दो कि एबीफ्लिन कैप्सूल ऐसा होता है। ये हो गया हमारा एबीफ्लिन कैप्सूल का बॉक्स, जो कि 510 कैप्सूल बोल के बताता है। ये हमारा बॉक्स है। इसमें ये देखिए, इसमें दिया गया है बॉक्स में, ये है सोल्ड बाय रिटेल विदाउट द प्रिस्क्रिप्शन रजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर। मैं इसका डिफरेंस भी बताता हूँ मेरे नेक्स्ट आने वाले वीडियो में कि टैबलेट के पीछे इस तरह का लाल कलर का पट्टी क्यों दिया जाता है, इस तरह का रेड कलर का क्यों मार्क दिया जाता है, उसके बारे में भी एक स्पेशल जानकारी मैं बताता हूँ कि ये इसका मतलब ये होता है कि ये अन्य जो मेडिसिन होता है, जो NSAID कहते हैं, NSAID के मतलब नॉन स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग, और OTC ड्रग कहते हैं, ओवर द काउंटर ड्रग। OTC ड्रग, ओवर द काउंटर ड्रग, जो कि बगैर प्रिस्क्रिप्शन के भी मिले जाते हैं। मगर इसमें जो है ये टैबलेट के ये बॉक्स है या फिर टैबलेट के पीछे रेड कलर का मार्क्स इसीलिए बताया जाता है कि इसको डॉक्टर के पर्चे के बिना एक जो मेडिकल स्टोर वाला है वो बेच नहीं सकता है। इसका यही जानकारी है कि ये रेड कलर का मार्क्स यही जानकारी है कि ये बिना डॉक्टर के पर्चे नहीं बेच सकता है। ठीक है, तो ये इस तरह का रहता है। देखो, बॉक्स इस तरह का रहता है। इसमें पूरी जानकारी होती है। तो इसमें जो बैच नंबर होता है वो लिखा जाता है, मैन्युफैक्चरिंग डेट लिखा जाता है, एक्सपायरी डेट लिखा जाता है। तो ठीक है, तो ये देखिए, ये बॉक्स इस तरह का होता है। जो इसमें मैन्युफैक्चरिंग कौन सा कंपनी है वो भी दिया जाता है। ये तो हो गया हमारे कैप्सूल के बाहरी जानकारी। ये हो गया हमारे कैप्सूल। ये हमारे कैप्सूल एबीफ्लिन कैप्सूल इस तरीके का होता है, पीले और ऑरेंज कलर, संतरे कलर, नारंगी कलर और पीले कलर का। तो ये हो गया हमारा एबीफ्लिन कैप्सूल। इसमें देखिए रेड कलर का जो मार्क लगा हुआ होता है, इसका यही मतलब है कि बिना डॉक्टर के पर्चे, बिना चेकअप ये मेडिसिन बिक्री नहीं किया जाना चाहिए। मगर हो जाता है बिक्री, वैसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये इसका मतलब यही है कि बिना डॉक्टर के पर्ची बिक्री नहीं किया जाता है। तो इसमें भी वही दिया गया है जैसे कि बॉक्स में दिया गया है, जैसे कि बैच नंबर, मैन्युफैक्चरिंग डेट और एक्सपायरी डेट वगैरह वगैरह। ठीक है, तो दोस्तों एबीफ्लिन कैप्सूल जो होता है, तो दोस्तों एबीफ्लिन कैप्सूल डॉक्टर के पर्चे पर ही मिलने वाला दवा है। यह दवा टैबलेट, कैप्सूल, सिरप में मिलता है। देखो, 3 वैरायटी में मिलता है ये गोली। टैबलेट में भी मिलता है, कैप्सूल में भी मिलता है और सिरप में भी मिलता है। ठीक है, और यह कैप्सूल, यह गोली जो एबीफ्लिन के नाम से जाना जाता है, एसिब्रोफिलिन इसका ड्रग नेम है, एसिब्रोफिलिन। एबीफ्लिन तो ये भले कंपनी कोई भी लगा दो, मगर इसका ब्रांड नेम, असली ब्रांड नेम जो है एसिब्रोफिलिन, एबीफ्लिन ब्रांड नेम है। तो इसका साल्ट जो है, मॉलिकुलर फार्मूला या फिर ये ड्रग जो होता है एसिब्रोफिलिन के नाम से है। इसका सही इस्तेमाल और सही यूजेस दम यानी कि अस्थमा, इसका सही इस्तेमाल दम यानी कि अस्थमा और COPD यानी कि फेफड़े संबंधी कुछ भी बीमारी जो रहते हैं उसके लिए ये गोली इस्तेमाल किया जाता है। स्पेशली ये गोली जो है
दम की बीमारियों के लिए, जो कि अस्थमा की बीमारियों के लिए बहुत ही लाभदायक है। तो हमने इसके यूजेस के बारे में तो यानी कि उपयोग के बारे में बता दिए हैं। उपयोग जैसे कि अस्थमा या फिर अस्थमा, जैसे कि हमने इसके यूजेस के बारे में बता दिए। ये यूज़ होता है अस्थमा और दमा के वास्ते। और इसके दुष्परिणाम के बारे में जानेंगे। इसका कि नेगेटिव पॉइंट क्या है, दुष्परिणाम क्या है। इसका दुष्परिणाम यह है कि इसमें पेशेंट को एक्चुअली मैं आपको बता दूं कि इसकी दुष्परिणाम ये होता है कि इसमें पेशेंट को मतली होता है। मतली यानी कि मतली होने का चांसेस होता है, या फिर उल्टी भी होता है। मतली और उल्टी दोनों एक साथ होता है। मतली उसे कहते हैं जो कि उल्टी होने से पहले होते हैं और बाद में उल्टी हो ही जाता है। अब सवाल यह आता है कि एबीफिलिन सभी अन्य लोगों के लिए तो सही है, जैसे कि अस्थमा के पेशेंट। अस्थमा के पेशेंट में महिलाएं भी शामिल होती है। तो अगर किसी मेरे एक व्यूअर्स ने एक सवाल पूछा था कि क्या एबीफिलिन के कैप्सूल गर्भवती महिला को दिया जा सकता है। तो एबीफिलिन के कैप्सूल देखिए कि प्रेग्नेंट महिला यानी कि गर्भवती महिलाओं के लिए एबीफिलिन कैप्सूल काफ़ी गंभीर होता है, घातक होता है। तो जो महिलाएं बच्चों को दूध पिलाती है उनके लिए यह एबीफिलिन कैप्सूल काफ़ी लाभदायक नहीं होता है बिल्कुल। इसका प्रभाव बहुत ही गंभीर होता है। तो अगर आपको पहले से ही अगर आपको किडनी की बीमारी है या फिर लीवर की बीमारी, किडनी मतलब गुर्दे, किडनी की बीमारी है, लीवर या फिर फेफड़े, कलेजे की बीमारी है, तो हृदय की बीमारी है यानी कि हार्ट का प्रॉब्लम है, तो इस एबीफिलिन की उपयोग बिना डॉक्टर की सलाह नहीं करे तो अच्छा है, क्योंकि यह दवा जो इन बीमारियों में बहुत ही घातक हो सकता है। तो इसलिए अगर आपको ऐसे कुछ लीवर की या फिर लीवर की, किडनी की और हार्ट का कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, गुर्दे की या फिर जिगर की, गुर्दे की और फिर दिल की कुछ बीमारी है, तो आप इस दवा का प्रयोग बिना डॉक्टर के सलाह ना ही कीजिए। तो अब दोस्तों इसके जो यूजेस होता है उसका विस्तृत रूप से हम आपसे चर्चा करेंगे। इसका मुख्य लाभ क्या है, अन्य लाभ क्या है। तो इस टैबलेट का मुख्य लाभ यही है कि ये क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव ब्रोंकोटोरी डिजीज़ यानी कि सीओपीडी का मुख्य यही है कि यह गोली फेफड़ों के लिए, फेफड़ों के लिए और काम आती है, जैसे कि सांस फूलना। इसका अन्य लाभ यह है कि यह खांसी में भी बहुत ही लाभदायक होता है। खांसी में जो कि सांस फूलता है, देखिए दम की बीमारी, हाँ वैसे पेशेंट को खांसी में बहुत ही लाभदायक होता है। तो मैं इसका जो है दवाई का खुराक और बीमारी के हिसाब से जाने तो मैं इसका एक चार्ट अभी भी मेरे डिस्क्रिप्शन में दिख रहा है आपको, मैं उसका आपको बता देता हूँ कि यह एक दिखाया जाता है जैसे कि आयु, वयस्क, बुजुर्ग की, यंग लोगों में ये कितना देना चाहिए, बच्चों में कितना देना चाहिए, किशोरावस्था में यानी कि 13 से 18 वर्ष के बीच में ये दवा कितने लोगों को दिया जाना चाहिए, मैं आपको फ़ोटो में बता देता हूँ। देखिए आपके डिस्क्रिप्शन में दिख रहा है। इसमें देखिए बताया गया है वयस्क आयु वर्ग में वयस्क को दिया गया है खुराक, बीमारी खांसी
अधिकतम मात्रा 100 mg। दवा लेने का मध्यम मुख हो। दवा लेने की अवधि 10 दिन, यह सिर्फ 10 दिन तक दिया जाना चाहिए, खाने के बाद या खाने के पहले। या फिर इसमें देखिए कंडीशन ये होता है कि पेशेंट पूछते हैं कि खाने के बाद या खाने के पहले। खाने के बाद ही दिया जाना चाहिए। तो दिन में कितनी बार लेना चाहिए? अधिकतम मात्रा कितनी? दो ही बार लेना चाहिए। तो ये डॉक्टर की निगरानी में ही दिया जाना चाहिए, ठीक है। तो अगर बुजुर्ग में यानी कि बूढ़े लोगों में अगर ये बीमारी है तो उसका क्या है, निष्कर्ष क्या है? तो ये बीमारी खांसी के लिए यूज़ किया जाता है। अधिकतम मात्रा में 100 mg। दवा लेने के माध्यम मुँह से ही दिया जाता है इसका एबीफ्लिन। और फिर दवा लेने की अवधि 10 दिन का होता है। खाने की बाद या खाने के पहले, तो यह सिर्फ खाने के बाद ही दिया जाता है। दवा का प्रकार टैबलेट है। अधिकतम कितनी बार लिया जाना चाहिए? तो यह दिन में 2 ही बार लेना चाहिए। अन्य निर्देश क्या है? तो यह डॉक्टर के निर्देश अनुसार ही दिया जाना चाहिए। तो किशोर अवस्था यानी कि 13 से 18 वर्ष के बीच में अगर किसी को यह बीमारी होती है तो बीमारी का सिम्टम्स एक ही होता है कि इसमें तेज खांसी होती है, अस्थमा के साथ साथ खांसी होती है, खांसी रुकता नहीं है। तो ऐसी परिस्थिति में ये गोली दिया जाता है जो कि 100 mg का होता है। दवा की अवधि 10 दिन ही होता है, 10 दिन तक दिया जाना चाहिए। 10 दिन के बाद अगर भी ये सिम्टम्स कम नहीं हो रहा, खांसी नहीं हो रहा, तो आप डॉक्टर से एक बार कंसल्ट कर सकते हैं कि यह दवा 10 दिन तक लेने के बाद भी कम नहीं हो रहा है तो इसके कितनी बार लेना चाहिए, यह सबसे इम्पोर्टेंट है। ये दिन में सिर्फ 2 ही बार लेना चाहिए, सवेरे एंड रात को। दिन में अधिक से अधिक एक ही बार लेना चाहिए रात के टाइम पे। अगर कम नहीं हो रहा है तो दिन में 2 बार लेना चाहिए, ये सवेरे एंड रात। खाने के बाद या खाने के पहले सबको यही सवाल होता है कब खाना है, तो ये खाने के बाद ही लेना चाहिए। अगर 10 दिन के बाद भी अगर आपकी खांसी या फिर दम ठीक नहीं हुआ तो आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो आप सभी लोगों को बता दूं कि हर एक दवा का एक दुष्परिणाम होता है, हर एक दवा का एक साइड इफ़ेक्ट होता है। तो आइए जानते हैं इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है। तो मेरे एक व्यूअर्स ने कहा था क्या एबिफ्लिन के उपयोग महिलाओं के लिए ठीक है? तो मैं आपको सभी लोगों को बता देता हूँ कि जो महिलाएं गर्भवती है उनको एबिफ्लिन लेने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके शरीर पर इसका दुष्प्रभाव हो सकता है। तो सवाल यह आता है कि किसी महिला अस्थमा से, दम की बीमारी से ग्रसित है तो यह स्तनपान करने वाली महिलाओं को एबिफ्लिन लेने के बाद कई तरह की विपरीत यानी कि दुष्प्रभाव का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए जब भी यह एबिफ्लिन का कैप्सूल ले आप डॉक्टर के सलाह पर ही ले, स्पेशली वह महिलाएं जो गर्भवती है और जो अपने बच्चों को दूध पिलाती है। ऐसी महिलाएं ये टैबलेट स्वयं ना ले, डॉक्टर की सलाह पर ही ले। तो इसका देखिए दिल पर, किडनी पर, गुर्दे पर यानी कि किडनी, कलेजा, दिल, तो इसका देखिए दुष्प्रभाव उतना बहुत ही कम होता है, हल्का होता है दुष्प्रभाव। अगर इमरजेंसी सिचुएशन में लिया जा सकता है। स्पेशली गर्भवती महिलाओं के लिए ही यह गंभीर समस्या बन सकती है। बाकी के पेशेंट के लिए यह हल्का फुल्का समस्या है, उतना प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इसमें जो है साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम होता है। तो मेरे कई दोस्तों ने मुझे यह सुझाव किया था कि गोली जब हम खाते हैं तो गोली ड्रग टू ड्रग इंटरेक्शन होने की चांसेस हो सकता है क्या? तो मैं कहता हूँ कि यह बिल्कुल हो सकता है। किसी दवा के साथ किसी दवा को मिला के अगर हम खाएंगे तो हमारे शरीर के लिए लाभ हो सकता है। अगर किसी दवा को हम किसी दूसरी दवा के साथ मिला के खाएंगे कि हमारे शरीर के लिए यह दुष्परिणाम हो सकता है। तो आप वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं कि कौन सा ऐसा दवा है जो हमारे शरीर के लिए दुष्परिणाम होता है। तो देखिए वीडियो में आप देख रहे हैं कि एक ये देखिए सेमेटिडाइन बोल के टैबलेट है, उसमें आप सावधानी बरतें। उसके साथ आप ये गोली ना लें। इराइथ्रोमाइसिन जो कि अल्थ्रोसिन के ब्रांड से आता है, इराइथ्रोमाइसिन, वो दवा के साथ एबिफ्लिन ना ले। फ्यूरोसिमाइड बोल के गोली, फ्यूरोसिमाइड ड्रग का नाम है, मॉलिक्यूल का नाम है, उसके साथ ये दवा ना ले। वारफोरिन एक मॉलिक्यूल का नाम है, उसके साथ ये दवा ना ले।
फिनाइटोइन मॉलिक्यूल का नाम है जो कि एप्सोलिन के ब्रांड से भी जाना जाता है, उसके साथ एक दवा ना लें। रिजरपिन जो कि सेचवेबरेस्प्रिन के नाम से जाना जाता है, रिजरप्रिन के दवा के साथ ये दवा ना लें। एसिटाक 300 mg टैबलेट और फिर कई ब्रांड दिया गया है जैसे कि उनके साथ ये दवा ना है। तो स्पेशली ये दवा जो है सिमेटिडिन, एरिथ्रोमाइसिन, फ्यूरोसिमाइड, वारफरिन, फिनाइटोइन, रिजरपिन ऐसे मॉलिक्यूल के साथ ये गोलियाँ बिल्कुल ही ना लें। मेरे थोड़े मित्रों ने कहा था कि सिमेटिडिन जो फर्स्ट में दिया गया है, सिमेटिडिन वो कौन सा दवा है कि उसका यूजेस क्या है। तो मैं शॉर्ट फॉर्म में यानी कि छोटकरी में शॉर्ट फॉर्म में आपको जानकारी दे दूं कि सिमेटिडिन अल्सर यानी कि पेट की बीमारी, अल्सर जो पेट में होता है, गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज़, अल्सर जो पेट में होता है वो बीमारी के लिए सिमेटिडिन यूज किया जाता है। तो वो अल्सर के ट्रीट के लिए यूज किया जाता है। और ऑल्सो वो यूज होता है गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज़ में यूज होता है, GERD। गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज़ का देखिए सही जानकारी ये है कि उसमें जो खाना जो आप खाते हैं तो उसमें जो होता है जो खाना वापस आ जाता है मुंह से, उसको कहते हैं गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज़। और दूसरी बात जो होता है कि थोड़े थोड़े लोगों को जो है खाने के बाद या फिर खाने से पहले या फिर रात के टाइम पे मुंह पे खट्टापन आता है। खट्टापन यानी कि खट्टापन अचानक मुंह पे आना होता है और फिर दिल जलता है, खट्टापन मुंह पे आता है। इसका मतलब यही है कि उनको GERD की बीमारी है यानी कि गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज़ की बीमारी है। तो इस बीमारी में देखिए कि एसिड जो है, पेट का एसिड जो भी होता है वो मुंह पे आता है, वो सब कम करने के लिए सिमेटिडिन दिया जाता है। अब आपको बात आई समझ में सिमेटिडिन का यूज़ क्या होता है। तो दोस्तों आइए आपको नेक्स्ट दवा के बारे में जानकारी देते हैं। एरिथ्रोमाइसिन। एरिथ्रोमाइसिन एक एंटीबायोटिक है। देन फ्यूरोसिमाइड देखिए वो डायूरिटिक्स में दिया जाता है। डायूरिटिक्स क्या है, मतलब ये कुछ किडनी की बीमारियों से संबंधित है। वारफरिन हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। वारफरिन देखिए थोड़े बीमारियों को देखिए, ब्लड क्लॉट होने की समस्याएं बहुत ही गंभीर समस्या होती है। ब्लड क्लॉट यानी कि ब्लड क्लॉट तो होता है। ब्लड क्लॉट क्या है? ब्लड क्लॉट का मतलब ये होता है कि किसी के देखिए शरीर में देखिए नसें उभरी हुई होती है, नसें उभरी हुई होती है या फिर उस नसों में देखिए ब्लड जो है ठीक तरीके से सर्कुलर नहीं हो पाता है, जिसमें देखिए पेशेंट को कई तरह का सामना करना पड़ सकता है। जैसे कि लकवा मार जाता है उस बॉडी पार्ट में जो कि ब्लड सर्कुलेशन ठीक से नहीं होने पर किसी के उंगलियां काम नहीं करते हैं, किसी के हाथ काम नहीं करता है, किसी के एक शरीर काम नहीं करता है। उसका मेन रीज़न यही है कि आपके नसों में ठीक तरीके से ब्लड का सर्कुलेशन नहीं हो रहा है। ऐसी सिचुएशन में ऐसे सिचुएशन में आप सेल्फ मेडिसिन मत लीजिए, डॉक्टर का सलाह बिना सलाह के। तो मैक्सिमम वैसे सिचुएशन में वारफरिन की नाम की एक दवा दिया जाता है जो कि आपके शरीर के वो जो ब्लड वेसल्स के अंदर जो ब्लड होता है उसको क्लॉट नहीं होने पर बहुत ही कारगर साबित होता है। तो उसी के लिए वारफरिन दिया जाता है। और इस वारफरिन में देखिए वारफरिन खाने वाले पेशेंट के नसें बहुत ही उभरी हुई होती है, बहुत ही ऊपर तक आई होती है और फिर या फिर ब्लू कलर का एक निशान बना हुआ रहता है नशे में, जो कि बिल्कुल सही नहीं दिखता है, चमड़े के ऊपर ही दिखता है वो। अब दूसरा आ गया हमारा वारफरिन के बाद आ गया फिनाइटोइन। फिनाइटोइन क्या है? वो एक मेडिसिन है जो कि फिट्स में यूज किया जाता है, यानी कि एपिलेप्सी की बीमारी में यूज किया जाता है। फिट्स बीमारी में वो यूज किया जाता है। तो आइए दोस्तों, ये जो एबीफिलिन का कैप्सूल है ये जो है फिट्स की बीमारी यानी कि फिट्स की बीमारी में दिए जाने वाले दवा फिनाइटोइन में मिला के नहीं खाना चाहिए। तो इसका मतलब यही है कि इसका ड्रग्स टू ड्रग्स इंटरेक्शन कर सकता है, यानी कि दवा का दवा दुष्परिणाम हो सकता है। तो हमारे नेक्स्ट दवा का नाम है रिजरपिन। रिजरपिन क्या है, किस में यूज किया जाता है? तो ये है रिजरपिन एक ऐसी गोली है जो कि हाई ब्लड प्रेशर में यूज किया जाता है, यानी कि हाई बीपी। तो ये बीपी की गोली है।
ब्लड प्रेशर की गोली है तो रिजरपिन आपको आ गया समझ में, यानी कि हाई ब्लड प्रेशर। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि थोड़ी बीमारी ऐसे होते हैं जिसमें कि यह गोली नहीं लिया जाना चाहिए, यह मेडिसिन नहीं लिया जाना चाहिए। ये कौन सी बीमारी है? तो आइए जानते हैं यह कौन सी बीमारी है जिसमें यह गोली आप मत लिए तो आपकी हेल्थ के लिए अच्छा है, नहीं लिए तो ही अच्छा है। जैसे कि किडनी की बीमारी, दिल का दौरा, किसी को दिल का दौरा पड़ता है, यानी कि हार्ट अटैक पड़ने के कई चांसेस होते हैं। हार्ट अटैक पड़ता है 1-2 बार पड़े हुए रहता है उनके मेडिकल हिस्ट्री में, यानी कि पिछले बार जो है हार्ट अटैक की लक्षण दिखा होता है। ऐसी सिचुएशन में एबिफिलिन की गोली आप नहीं ले तो आपके लिए अच्छा है। किसी की किडनी की बीमारी होती है, यानी कि गुर्दे की समस्या, किडनी की बीमारी होती है, ऐसी सिचुएशन में आप एबिफिलिन कैप्सूल नहीं लिए तो आपके लिए अच्छा है। किसी को हार्ट का समस्या होता है, यानी कि हार्ट प्रॉब्लम, जैसे कि ब्लड प्रेशर हाई, ब्लड प्रेशर लो, ऐसी सिचुएशन में आप इस गोली को मत लिए तो ही अच्छा है। किसी को लीवर की बीमारी होती है, यानी कि लीवर यानी कि कलेजे की बीमारी होती है, ऐसी सिचुएशन कलेजे की बीमारी यानी कि आपको जॉन्डिस हो सकता है, या फिर आई अन्य हेपेटाइटिस हो सकता है, या फिर कई अन्य बीमारी होती है जिसको हम मेन सूरत यही मानते हैं कि वो लीवर की बीमारी है। तो ऐसी सिचुएशन में आप एबिफिलिन के कैप्सूल लेने से बचें। और देखिए एलर्जी, किसी को देखिए एबिफिलिन खाने से ठीक नहीं होता है, एलर्जी होने की चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। ऐसी सिचुएशन में आप एबिफिलिन की कैप्सूल मत लिए तो अच्छा। और दूसरे एक इम्पॉर्टेंट और अंतिम बीमारी है तो बीमारी कई सारे हैं, यही सबसे मेन बीमारी आंकड़ों में माना जाता है, जैसे कि पेट में अल्सर। किसी को पेट में अल्सर है, कई लंबे समय से अल्सर हो रहा है, तो ऐसी सिचुएशन में भी एबिफिलिन की कैप्सूल नहीं ले तो आपके लिए, आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है, लाभदायक है। इस वीडियो में अंतिम समय तक बने रहने के लिए आप सभी लोगों को धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सभी उन तमाम दर्शकों तक पहुंचाएं जिसको ये समस्या है, अस्थमा का समस्या, दिल का समस्या, किडनी का समस्या, लीवर का समस्या। मेरे उन तमाम व्यूअर्स को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आगे के दिनों में मैं और डिटेल में बताने वाला हूँ इस दवा के बारे में और अन्य दवाओं की। आज मैंने आपको जानकारी दिया एबिफिलिन के बारे में, यानी कि सिप्रोफिलिन के बारे में। आगे मैं आपको और रोचक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में आपको जानकारी दे दूंगा। उसके लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके यूट्यूब पर आए। धन्यवाद। यूट्यूब और आपके अन्य जो सोशल मीडिया है वहाँ पर आए। तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि अन्य तमाम व्यूअर्स पर मेरे इस वीडियो का नॉलेज पहुंच जाए। धन्यवाद।